हेलो दोस्तों, मैं तुम्हारे यूट्यूब चैनल कॉमेडी शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। आपने बताया था, मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। मैं तो टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रखूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो पकड़ इसको। अब देखो मैं क्या करता हूँ। दोस्तों वीडियो में बहुत मजा आने वाला है दोस्तों, देखते रहना, लास्ट तक देखना। और अभी तो रुको। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना दोस्तों, फॉलो भी कर लेना दोस्तों।